दो तोते रेगिस्तान में उड़ते उड़ते एक जगह पहुंचे जहां रेत के नीचे चमकदार मोती और रंग बिरंगे पत्थर छिपे थे। दोनों ने खुशी से उन्हें इकट्ठा किया और मिलकर अपना छोटा सा घर बनाना शुरू किया। बड़ा तोता दीवारें सजाता और छोटा तोता पत्थरों से खिड़कियां बनाता। कुछ ही दिनों में उनका चमचमाता घर तैयार हो गया। घर बनने के बाद छोटा तोता एक प्यारा सा झूला ले आया, जबकि बड़े तोते ने रंगीन रिबन और छोटी लाइटें टांगकर घर को सुंदर बना दिया। शाम होते ही दोनों ने अपने नए घर में बैठकर खुशी से पंख फड़फड़ाए।